तो गाइस चेक दिस आउट, ये है ऊटी का नज़ारा, बहुत ही खूबसूरत। और बोले तो ऊटी एक ऐसा जगह है जहाँ पर पूरा 12 महीना ही ठंडा रहता है। और यहाँ पर जो एक बार काम करने के लिए आता है भाई, उसको घर जाने का मन नहीं करता है भाई। क्योंकि बोले तो यहाँ का वेदर इतना अच्छा है कि भाई पूछ ही मत यार। और सीन चेक करो यार, जिधर तुम जाओगे उधर ही पहाड़ मिलेगा। ये तो कुछ भी नहीं है भाई। ऊटी में ऐसा ऐसा जगह है, बोले तो यार तुम लोग पूरा 1-2 सप्ताह में भी घूम नहीं सकते, इतना सारा जगह है ऊटी पे। तो अगर तुम लोग को घूमने का मन है तो तुम लोग ऊटी ज़रूर आओ यार। और बोले तो यार इधर पे है अपन का टी फैक्ट्री। ये जो टी फैक्ट्री, यहाँ से व्यू बहुत ही अच्छा दिखाई देता है। सो तेरा भाई वहाँ पर पहले ही जा चुका है। तो फिलहाल में देखते हैं यार क्या होता है क्या नहीं।